हाउ कैन आई हेल्प यू? हाय, आई एम रोहित। डॉक्टर राठी के साथ एक अपॉइंटमेंट चाहिए। प्रॉब्लम क्या है सर? वही जो मर्दों को होती है। शीघ्र पतन। अरे नहीं, कैसी बातें कर रहे हो? तो फिर छोटा है या टिक नहीं पाते? गजब बेइज्जती है। देखिए, आप डॉक्टर साहब के साथ मेरा अपॉइंटमेंट फिक्स कर दीजिए, मैं खुद डिस्कस कर लूंगा। सर, ये हमारे क्लिनिक के रूल्स हैं। जब तक आप हमें प्रॉब्लम नहीं बताएंगे हम आपको अपॉइंटमेंट नहीं दे सकते। देखिए, प्रॉब्लम मेरी वाइफ को है, मुझे नहीं। हम जब भी सेक्स करते हैं तो फच की आवाज आती है। ओके ओके। पच की आवाज आती है। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।